नहीं, जो जगह में लगेगा ये बूस्टर पंप। इसमें दो बूस्टर पंप है, एक बूस्टर पंप ग्रीन ब्लू कलर का, एक ये ग्राउंड मिक्सचर प्लांट है। ये बूस्टर पंप ग्राउंड जो आगे जाता है 2 किलोमीटर 3 किलोमीटर 4 किलोमीटर तक ये ग्राउंड भेज सकता है। वही इसका ये एक बूस्टर पंप है। ये देखिए इसका लाइन है ब्लू कलर का, और ये एक है इसका लाइन येलो कलर का। हमारा साहब राव साहब तो मॉडिफाई किया। जब ये बूस्टर पंप में कुछ खराबी आ जाएगा तो स्टैंड बाई बूस्टर पंप जो ये है इसको हम चालू करके इसका लाइन इससे कनेक्ट कर सकते हैं। ये जो ब्लू कलर वाला पाइप को डिस्कनेक्ट करके येलो कलर वाला पाइप को जॉइंट कर सकता है। जॉइंट करने से हमारा ये बूस्टर पंप काम कर सकता है। हर जगह में एक स्टैंड बाई इक्विपमेंट्स रखा है। हर सेक्शन में ऐसे ही ये छोटा बूस्टर पंप है, और बाकी पीछे एक छोटा बूस्टर पंप है वो कनेक्ट होगा इसमें। ये भी ऐसे ही ब्लू कलर और ऑरेंज कलर का लगेगा। ये है, इसको बनाने के लिए हमारा जो साहब है PNM का राव साहब बोल के ये बनाया RT02 बेंगलोर साइड में। ये सिस्टम हर साइड में हर जगह में ऐसे ही 2-2 स्पेयर रखा है। ये ग्राउंड मिक्सर प्लांट है। बाद में और एक वीडियो में और दूसरा प्लांट में दिखाऊंगा। वही सेम टाइप का है, सेम बेस का है। इसका पैनल दिखा देता हूँ। ये है